इस वीडियो में पैटिस की डो बनाने की तरकीब पूरी तफसील के साथ और उसकी तैयारी में सारे सीक्रेट्स भी रिवील करेंगे अजाय तरकीबी सामने रखे हैं, जैसे कि दो किलो के करीब मैदा है तो मार्जरीन दो किलो की पैकेट में मिलती है हम एक किलो इस्तेमाल करेंगे रेशो ये होनी चाहिए कि जितना मैदा हो उससे आधी मिक में पफ मार्जरीन इस्तेमाल करनी है एक कप कुकिंग ऑयल चीनी एक कप और चीनी जितनी भी इस्तेमाल करें उससे आधी मिक इस्तेमाल करना है पानी इस्तेमाल करेंगे जैसे जैसे जरूरत होगी हमें क्योंकि यह आधी मार्जरीन इस्तेमाल करनी है तो आधी लेकर उसे पेपर के ऊपर ही ठोक कर नरम कर लेंगे क्योंकि ये बहुत सख्त है इस तरह कुछ नरम हो जाएगी तो आसानी होगी ये काम किचन हैमर की मदद से भी किया जा सकता है यहाँ हमने पफ मार्जरीन को छुरी की मदद से काट कर छोटे छोटे टुकड़ों में बना लिया है अब हम इसके ऊपर प्लास्टिक रख के हैमर करेंगे कि बिल्कुल प्लेन हो जाए इससे बहुत नरम हो जाएगा और दो बनाने में आसानी होगी अब दो किलो मैदा में से डेढ़ किलो लेकर गूंदने की पोजीशन में रख लिया अब इसमें नमक चीनी ऑयल और थोड़ा सा पानी मिक्स कर लेना है पानी थोड़ा थोड़ा करके शामिल करते जाएंगे जब अच्छे से मिक्स हो जाए तो मैदे को आटे की तरह गूंध लेना है कि गुठलियाँ ना बनने पर डोरन नरम नहीं होने देनी इसलिए पानी थोड़ा थोड़ा करके शामिल करते जाएंगे इसको बर्तन के साथ चिपकना नहीं चाहिए अगर चिपक रहा हो तो थोड़ा सा ऑयल मजीद शामिल कर दे आधा घंटा ऐसे ही ढॉप कर रख ले आधे घंटे बाद एक दफा से सा गूंद ले इसको फैलाने से अगर स्मूथ नहीं होता तो मजदूर गूंदने की जरूरत होती है इतना गूंद लेना है कि बिल्कुल समूथ हो जाए थोड़ी देर के लिए रख ले दोबारा फिर गूंद ले मशीन है तो आसानी होगी अगर से तो मेहनत करनी ही पड़ेगी जैसे ही डो तैयार हो जाए तो उस मैदा की मदद से जो इलादा रख छोड़ा था पहलना शुरू कर देते हैं देखिए कितनी स्मूथ डो तैयार तो हो रही है अब इसको लंबाई के रूप बेल करके फैला लिया इस तरह दिखाया जा रहा है इस तरह पफ मार्जरीन के दो हिस्से करके एक हिस्सा डो के ऊपर रख देंगे इसकी दिखाए गए तरीके के मुताबिक लेयर बना लेनी है अब इस वस्त बीस मिनट के लिए ढाँप कर रखेंगे और शीट उतार कर दोबारा गूंदने का अमल शुरू कर देना है खुश्क मैदा इस्तेमाल करते रहना और हल्का हल्का मैदे की मदद से दबा लेंगे के गूंदना आसान हो जाए इसको बेलने के ऊपर फोल्ड करके साइड पलट लेनी है लेयरिंग के लिए जरूरी है कि खुश्क मैदा बार बार इस्तेमाल करना है इसको तो बड़ा रोल आउट कर देना है और पतला करने के बाद खुश्क मैदा जार कर दोबारा तो फोल्ड कर लेंगे फोल्ड करते वक्त मैदा जारते रहना है फोल्ड करने का तरीका यही अपनाना है ये देखिए कितनी खूबसूरत तय लग रही है और तो कमाल की लग रही है थोड़ी देर के लिए ऐसे ही रख थोड़ा, फिर गाय फिर लगाना इस समल को हमने तीन से चार मरतबा दोहराया जितनी लेयर्स बनेंगी, उतना ही जबरदस्त प्रैक्टिस तैयार होगा ऐसी छह दरमियाने साइज के प्याज चॉप कर लिए हैं एक फुल चिकन चेस्ट को उबाल कर रेशे बना लिए हैं चिकन की यखनी यानी स्टॉक को से रख लिया है एक गिलास दूध लहसुन अदरक की पेस्ट तकड़ी बना दी प्याली दस सदर आरी मिर्च बारीक चॉप कर रखी है एक टी स्पून नमक और इतनी ही काली मिर्च शामिल की है पोतीली में आधा कप ऑयल डालकर चॉप किया हुआ प्याज शामिल कर दिया है प्याज को इतना फ्राई कर करना है कि इसका रंग कुछ बदल जाए और इसकी बू खत्म हो जाए इसका रंग गहरा ब्राउन नहीं होने देना फिलिंग का हमने सफेद रंग की ही तैयार करनी है यहाँ प्याज मतलूबा हद तक फ्राई हो गया है तो इसमें लहसुन अदरक की पेस्ट शामिल कर देते हैं इसको अच्छी तरह भून लेने के बाद पेस्ट की बू खत्म हो जाए सब्ज मिर्च की पेस्ट शामिल कर देते हैं। हम मजीद कुछ भूल लेने के बाद इसमें नमक, काली मिर्च और चिकन शामिल कर देते हैं। अब चिकन स्टॉप डालने के बाद अच्छी तरह पक गया तो इसमें दूध शामिल करने के बाद इसको मज़ीद पाँच मिनट के लिए पकाएंगे दूध शामिल करने से हमारी सफेद रंग की फिलिंग तैयार हो जाएगी यहाँ हमारी फिलिंग तैयार हो गई है ये जरा पतली है तो इसमें दो से चार टेबल स्पून मैदा आहिस्ता आहिस्ता शामिल करते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे अब डो जो तैयार हुई है डो को सांची की मदद से काट लेंगे भी पैक्टिस तैयार करने हैं और फिलिंग के ऊपर वाला हिस्सा पानी में डबो कर रख देना है जितने हिस्से पानी में डबोए हैं उतने ही हमने सांची में निचली लेर बिछा देनी है निचली लेयर के ऊपर फिलिंग की लेयर बिछा देते हैं फिलिंग आप अपनी मर्जी से तैयार कर सकते हैं अब जो ऊपर वाली लेयर्स पानी में डबो रखी थी उनको फिलिंग के ऊपर बिछा देंगे पानी में डबो कर ऊपर वाली लेयर लगाना बेहतरीन सीक्रेट टिप है नॉट फॉर माले बहुत कम लोग आपसे ये शेयर करेंगे ये रेसिपी प्रोफेशनल फैशन दल की सिखाई हुई तरकीब है अब अंडा फेंट कर ब्रश की मदद से कॉट कर देना है सांचे पर गिरना नहीं चाहिए नहीं तो ये अच्छा साराइज नहीं होगा इसके बाद इनको लिपी हीटेड ओवन में पाँच मिनट के लिए रखे और फिर 180 सौ अस्सी टेम्परेचर पर बीस मिनट के लिए बेक कर ले। अब इसी से दूसरी शेर तैयार कर लेंगे इसको जरा सा बड़े साइज से काट लिया। इसमें फिलिंग रख देनी है फिर कांटे की मदद से शेप दे देनी है देखिए अब पके नहीं फिर भी कितने खूबसूरत दिख रहे हैं अब अंडा फेंटा हुआ प्लाई कर देना है इनको भी उसी तरह बेक करना है अल्लाह करीम हमारे खानों में बरकत और जायका दाह फरमाए। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें शेयर करें अच्छा सा कमेंट करें और नए आने वाले इस चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि चैनल पर हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी पहुंच सके शुक्रिया